बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब चैनल पे आपको खुशामदीद करता हूँ। आज की इस वीडियो में हम सिरप लंगजोल से मुतल्लक आपसे बात करेंगे। ये एक इंतहाई मुफीद सिरप है और एक देसी दवा है, लेकिन चाह के इसकी मालूमात इसके मुतल्लक आपको वीडियो फराहम करूँ, इसलिए लंगजोल सिरप से मुतल्लक आपसे बात करने लगा हूँ कि ये क्या चीज़ है और इसका फंक्शन क्या है और किन मकासद के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं। तो सबसे पहले आपको बताता चलूँ कि जैसे ही आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर जो लंग्स वगैरह बने हैं, फेफड़े वगैरह, लंगजोल, ये इससे मुराद ये खांसी के लिए एक बनाया गया सिरप है, जिसमें खांसी की मुख्तलिफ़ अक़साम, जिसमें आप समझ लें कि फेफड़ों की कमज़ोरी, यानी कि उसको सही तरह से वो काम ना करना, जिसमें उसकी वजह से खांसी होनी शुरू हो जाती है, और उसमें ज़ुकाम वगैरह भी शामिल होता है, और सांस की तंगी, सफोकेशन वगैरह होती है इसमें, और अस्थमा वगैरह, उसमें सीने की जकड़न भी आ जाती है, और सीने की जकड़न के साथ साथ सांस लेने में जैसे दिक्कत महसूस होती है, और दिक्कत महसूस होने की वजह से सही तरह से सांस नहीं आता। और इसमें सांस लेने की जो मुख्तलिफ़ वजूहात होती है, उसमें ये भी होता है कि डस्ट एलर्जी या और मुख्तलिफ़ जो वजूहात होती हैं, जैसे किसी को अस्थमा का प्रॉब्लम है या मौसमियाती ज़ुकाम या फ्लू या कफ़ का प्रॉब्लम किसी वजह से, ठंडी या तुर्श चीज़ों के इस्तेमाल की वजह से हो जाता है। तबीयत किसी को मुवाफ़क़ मौसम के हिसाब से कोई चीज़ मुवाफ़क़ नहीं होती, या खाने पीने में किसी तरह की बेहतियाती से उनको खांसी का प्रॉब्लम हो जाता है। और इसके साथ साथ बुखार और जिस्म के लागर होने के लिए भी ये एक बेहतरीन दवा है। ये अशरफ लेबॉर्ट्रीज़ वालों की ये मेडिसिन है और ये बहुत इफ़ेक्टिव है, और ये 120 ml और 60 ml में भी ये अवेलेबल है। तो ये तो आपको पता है कि ये मुख्तलिफ़ किस्म की खांसी वगैरह के लिए इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इसके साथ साथ आपको बताता चलूँ, ये खांसी जो इसमें मुख्तलिफ़ अक़साम होती हैं, जैसे कुछ खांसी होती है ऐसे खुशक, या कुछ बलगमी खांसी होती है। तो ये खुशक और बलगमी खांसी दोनों के लिए ये बेहतरीन और मौसर दवा है। और इसकी डोज़ बच्चों में अमूमन आधी से 1 चम्मच उम्र के मुताबिक दी जाती है, दिन में 2 से 3 मरतबा, जैसे कोई डॉक्टर या कोई तबीब जो है वो सजेस्ट करता है। और इसी तरह बड़ों में जो है ना, एक बड़ा चम्मच दिन में 3 से 4 मरतबा इसको इस्तेमाल कराया जाता है। फॉर पल्मोनरी वीकनेस, कफ, कोल्ड, डेस्पेनिया, चेस्ट कंजेशन, जनरल डेबिलिटी, फीवर एंड सिंथेसिस। तो ये तो इसका जो है ना, वो थोड़ा सा आपको वो बताया कि किस मकासद के लिए इस्तेमाल होता है। अब इसके थोड़े से इंग्रेडिएंट्स के बारे में बताएं कि इसमें जो अज्जाए मरकबात हैं, यानी किन किन चीज़ों से ये मिलकर बना है। तो इससे मतलब आपको बताता चलूँ, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि एक देसी दवा है, तो इसमें जो चीज़ें इस्तेमाल की गई हैं वो भी देसी हैं। तो इसमें जो इसके इंग्रेडिएंट्स हैं, उसमें तुखम कासनी, उसकी मिकदार 25.77 मिलीग्राम mg है, और ग्लूकोज इसमें 25.77 मिलीग्राम है। असल अल्सोस इसमें 15.38 mg है। बर्क बांसा 15.38 मिलीग्राम है। खशखास इसमें 12.69 मिलीग्राम है। गुलजोफ़ा 12.69, और सुल्तान लहरी 12.69 मिलीग्राम है इसमें। शाहतरा 12.69 मिलीग्राम, और बोजीदा 8.85 मिलीग्राम। ये सारे भी इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं, ये यहाँ पे ये आप देख सकते हैं, ये यहाँ पे लिखे हुए हैं, ये वाले ये आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे ये सारा इसकी वो इंग्रेडिएंट्स जो हैं, वो उसका फार्मूला जो वो लिखा हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो इसके साथ जो इसके अलावा गुल बनफ्शा है वो 4.62 मिलीग्राम है, और जंगली प्याज वगैरह 6.54 मिलीग्राम, संदल सफ़ेद 6.54 mg है,
اور نیلوفر 6.54 ملی گرام ہے۔ اور اس کے علاوہ اس میں شوگر یعنی چینی پلس گلوکوز سیال پلس خوردنی رنگ اور خوشبو حفاظتی اجزاء اور خوشبو وغیرہ شامل کیے جاتے ہیں۔ تو یہ جو میڈیسن ہے یہ دیسی، یہ اس کا یہ بہترین، اس میں یہ کف کے لیے بہترین یہ ہے، اور اس کا استعمال جو ہے وہ عمومی طور پر بہترین رہتا ہے، اور اس کے کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہوتے ہیں، کیونکہ اس میں جو اجزاء شامل کیے گئے ہیں یہ صحت کے لیے بہترین اور نہایت عمدہ ہیں۔ اور یہ اوور آل ہر قسم کی کھانسی کے لیے، خشک ہو یا بلغمی کھانسی ہو، بعض کا سردیوں کے موسم میں جیسے دیکھا گیا ہے کہ سرد ہوا لگنے کی وجہ سے اور پھیپھڑوں وغیرہ میں کوئی ویکنس ہو جاتی ہے، پھیپھڑوں وغیرہ میں صحیح طرح سے وہ کام نہیں کر پاتے لنگز وغیرہ ہماری، اور اس وجہ سے کھانسی میں بعض کا کئی مریضوں میں شدت ہو جاتی ہے، اور بچوں میں عموماً طور پر بڑوں میں سانس لینے کی تنگی ہوتی ہے۔ تو ان میں اور دمہ کے پیشنٹ اور استھما کے پیشنٹ اکثر دیکھا گیا ہے ان کو جیسے وہ موسم آتا ہے ان کے بعض کا الرجی کی وجہ سے سانس لینے میں ان کو دقت ہوتی ہے، یا خاص موسم میں ان کو جب کھانسی کی کوئی پرابلم ہوتی ہے یا سانس لینے میں دقت محسوس ہوتی ہے تو ان کے لیے بھی یہ اچھا سیرپ ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ سیرپ سے متعلق جو ویڈیو ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں، لیکن جانے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ آئندہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو پہنچ سکے اور ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو میسر ہو سکے۔ تو اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔